नमस्कार साथियों, मैं अंकित विश्वकर्मा आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल द अंकित कंप्यूटर में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम एक नई अपडेट के साथ आते हैं, तो एक बार फिर से हाजिर हुए हैं एक और नई अपडेट के साथ। जहाँ दोस्तों, अगर आपने उससे पहले हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस प्रकार की जो भी वीडियो बनाऊँ वो अब तक आसानी से पहुँच सकें। यहाँ दोस्तों स्टार्ट करते हैं एक आज की नई अपडेट। आपको बता दें कि सीपीसीटी एग्ज़ाम के लिए फिर से फॉर्म भरने स्टार्ट हो चुके हैं। सीपीसीटी एग्ज़ाम 26 दिसंबर 2023 से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। एप्लीकेशन की लास्ट डेट है वो है 9 जनवरी 2024। 9 जनवरी को इसकी लास्ट डेट रहेगी फॉर्म भरने की। एग्ज़ाम डेट है 27 जनवरी 2024, 28 जनवरी 2024 और 29 जनवरी 2024। इन 3 डेटों पर एग्ज़ाम होंगे जनवरी में। जी हाँ दोस्तों, इस सीपीसीटी एग्ज़ाम में क्या होता है, हिंदी टाइपिंग, इंग्लिश टाइपिंग और एक 75 नंबर का एग्ज़ाम होता है, जिसमें से किसी एक टाइपिंग में और पेपर में पास होना पड़ता है, तभी आपका सीपीसीटी क्वालीफाई माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में 20 की स्पीड से आनी चाहिए अपनी टाइपिंग, और इंग्लिश 30 की स्पीड से, है ना, तभी आपकी टाइपिंग पास मानी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, तो जिसको भी फॉर्म भरना हो तो अभी डेट है, तो फॉर्म भरा सकते हैं अपना। और जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। चलिए दोस्तों, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।